हेलो। एक छोटी सी बिल्ली थी जिसका नाम मीना था। मीना एक छत के कोने में रहती थी और हर दिन नई जगहों की खोज में निकल पड़ती थी। एक दिन उसे एक पुराना बगीचा मिला जहाँ रंग बिरंगी तितलियां उड़ रही थीं। मीना उनके साथ खेलने लगी। तभी अचानक एक बड़ा कुत्ता आ गया। मीना डर कर तेजी से दौड़ी और एक पेड़ पर चढ़ गई। ऊपर से उसने देखा कि सब सुरक्षित है। उस दिन के बाद वो रोज बगीचे जाती, लेकिन सतर्क रहती। धीरे धीरे वो सबकी प्यारी बन गई। अब मीना उस